तो जैसे भाई आप लोग देख रहे हो, हम आए हुए थे मंसूरी, और ये मंसूरी की पार्किंग के अंदर हमने गाड़ी पार्क करी। अब हम जा रहे हैं ऊपर हिल्स की तरफ पे, दिखाते हैं आपको आगे का व्यू। आगे बढ़ने से पहले जो भी अपनी माँ से प्यार करता है वो चैनल को सब्सक्राइब करे और लाइक करे। तो आई होप आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा। चलो अब बढ़ते हैं आगे वीडियो की तरफ। देखो जैसे जैसे हम ऊंचाइयों पे चढ़ते जा रहे हैं, ये है मंसूरी का व्यू, और ये हम जा रहे हैं मॉल रोड की तरफ। आपको दिखाते हैं आगे का व्यू, बने रहे इस वीडियो में।